ये प्लास्टिक का सबसे टॉक्सिक फॉर्म है जिसे हम हर रोज यूज करते हैं, ब्लैक प्लास्टिक। अब ये जो ब्लैक प्लास्टिक है ना, इसका सबसे ज्यादा यूज रेस्टोरेंट्स एंड होटल्स में किया जाता है फूड पैकेजिंग के लिए, और यही फूड जब हमारे पास आता है तो हम बड़े मजे से खाते हैं। पर सबसे डरावनी चीज पता है क्या? ये जो ब्लैक प्लास्टिक है ना, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट से बनाई जाती है, जिसकी अगर एक तार भी जल जाती है तो बहुत गंदी बदबू करती है। अब इन्हीं रिसाइकल हुए डब्बों में रेस्टोरेंट्स वाले फूड पैकेज करके हमारे पास भेज देते हैं, जो ज्यादातर गर्म होता है, और वही गर्म खाना इन ब्लैक प्लास्टिक से रिएक्ट कर लेता है, जिसकी वजह से बहुत सारे नैनो पार्टिकल्स जो होते हैं वो हमारे फूड के द्वारा अब्सॉर्ब कर लिए जाते हैं, जिसे हम बड़ी मजे से खाते हैं। यही खाना हम कंज्यूम करते हैं तो बहुत सारी नैनो पार्टिकल्स हमारे शरीर में जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स लाइक ब्लॉटिंग, हार्मोनल इम्बैलेंस, फर्टिलिटी इंपैक्ट होते हैं, एंड इवन कैंसर के 300% कॉजेस को ये बढ़ा देता है। अब इन सबसे बचने के लिए क्या करना चाहिए? वॉच माई नेक्स्ट वीडियो।